A very good morning to my all dear students. How are you all? I hope you all are fine and safe at your homes and doing your studies well. Students, earlier I have explained you your poem on killing a tree and its short answered questions. You have done already? And today I am going to tell you about some extract based questions. In this, we have taken a few lines from your poem and framed some questions based on them, and you have to answer. So first extract is, it takes much time to kill a tree, not a simple jab of the knife will do it. It has grown slowly, consuming the earth, rising out of it, feeding upon its crust, absorbing years of sunlight, air, water, and out of its leprous hide sprouting leaves. Means we have taken first para of your poetry. So the first question is, can we kill a tree just with a simple jab of the knife? क्या हम किसी पेड़ को, बड़े पेड़ को एक साधारण से चाकू के वार से मार सकते हैं? The answer is no. No, we can't kill a tree just with a simple jab of the knife. Next, how does a tree grow up? Tree कैसे बड़ा होता है? By consuming the earth. Earth से वो अपने सारे minerals, सारे needed elements उसको मिलते हैं. पानी उसको earth से मिलता है. पानी हम direct उसके पत्तों पे डालें तो वो it wouldn't work. पत्तियाँ refresh हो जाती हैं, लेकिन पानी को absorb वो जड़ से ही करेगा. Right? Next, what does it absorb for years? It absorbs sunlight, air and water for years through photosynthesis. Sabko malum hai process, you know. Next, what does a tree symbolize in this poem? Tree kis cheez ko represent kar raha hai yahan par is poem mein? It symbolizes a deep rooted evil. Means jaise ped ko marna bahut mushkil hai, bahut kathin hai, theek aise hi hamare andar agar koi kami aa jaye, koi burai aa jaye insaan ke andar, to usko marna bhi bahut mushkil hota hai. बुराई को अपनाना बहुत आसान है, लेकिन उसको मारना, अपनी ज़िंदगी से निकालना बहुत मुश्किल होता है. नाउ नेक्स्ट, नेम द पोएम एंड द पोएट. द नेम ऑफ द पोएम इज़ ऑन किलिंग अ ट्री एंड द पोएट इज़ गिवे पटेल. ओके, सो नेक्स्ट एक्सट्रैक्ट नंबर टू. सेकेंड एक्सट्रैक्ट इज़, so hack and chop, but this alone won't do it. Not so much pain will do it. The bleeding bark will heal, and from close to the ground will rise curled green twigs, miniature boars, which if unchecked will expand again to former size. We have taken second para, and the first question is, how should we kill a tree? कैसे मार सकते हैं हम पेड़ को? We should kill a tree by hacking and chopping it. Next, what alone can't kill a tree? Hacking and chopping alone can't kill a tree. कि सिर्फ उसको पकड़ के उसके टुकड़े बना दिए जाएँ, उससे नहीं मर सकता है पेड़. What will happen to its bleeding bark? जो उसकी bleeding bark है उसके साथ क्या होगा? It will heal very soon. Its bleeding bark will heal very soon. बहुत जल्दी उसका घाव भर जाएगा. Next, what rises from close to the ground? ग्राउंड के पास से, ज़मीन के पास से क्या निकलेगा? स्मॉल ग्रीन ट्विग्स विल राइज फ्रॉम क्लोज टू द ग्राउंड. छोटे छोटे सी ट्विग्स निकलनी शुरू हो जाएंगी हरी हरी. व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ मिनिएचर बॉज? मिनिएचर बॉज मीन्स स्मॉल ब्रांचेस. सो थर्ड पैरा, थर्ड एक्सट्रैक्ट इज, नो, द रूट इज़ टू बी पुल्ड आउट आउट ऑफ द एंकरिंग अर्थ. इट इज़ टू बी रोप्ड, टाइड एंड पुल्ड आउट, स्नैप्ड आउट or pulled out entirely. So first question is, what should we do to kill a tree entirely? क्या करना चाहिए एक पेड़ को पूरे तरीके से मार डालने के लिए? To kill a tree entirely, we should pull out its roots from the earth. पेड़ को पूरी तरीके से मारने के लिए हमें उसकी जड़ों को अर्थ से बाहर खींच लेना चाहिए. What is the main anchor of the trees? एंकर, उसको जकड़ के रखने वाली चीज़,
कौन है पेड़ों की? द अर्थ इज द मेन एंकर ऑफ द ट्रीज. बिना अर्थ के पेड़ों का कोई अस्तित्व ही नहीं है. वेयर डज द स्ट्रेंथ ऑफ अ ट्री लाई? कहाँ है उसकी ताकत पेड़ की? द स्ट्रेंथ ऑफ अ ट्री लाइज इन इट्स रूट्स. उसकी जड़ों में है. वॉट शुड वी डू टू इट्स रूट्स? द रूट्स शुड बी स्नैप्ड एंड टेकन आउट ऑफ द अर्थ. मीन्स उनको काट देना चाहिए रूट्स को, और अर्थ से बाहर खींच के निकाल देना चाहिए. सो नेक्स्ट पैरा, नेक्स्ट एक्सट्रैक्ट इज फोर्थ. आउट फ्रॉम द अर्थ केव एंड द स्ट्रेंथ ऑफ द ट्री एक्सपोज द सोर्स वाइट एंड वेट द मोस्ट सेंसिटिव हिडन फॉर ईयर्स इनसाइड द अर्थ. सो फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज टेकन आउट फ्रॉम द अर्थ्स केव? अर्थ रूपी गुफा से हमें क्या चीज़ बाहर निकाल देनी चाहिए? द रूट ऑफ अ ट्री, पेड़ की, एक पेड़ की जड़. वॉट इज द सोर्स ऑफ द स्ट्रेंथ ऑफ अ ट्री? रूट इज द सोर्स ऑफ द स्ट्रेंथ ऑफ अ ट्री. रूट जो है वो उसका सोर्स है, उसकी ताकत का. वेयर डज द रूट रिमेन हिडन फॉर ईयर्स? कहाँ छुप के रहती है सालों तक रूट? अंडर द अर्थ, धरती के अंदर रहती है. द रूट रिमेन हिडन अंडर द अर्थ फॉर ईयर्स. विच इज़ द मोस्ट सेंसिटिव पार्ट ऑफ द ट्री? पेड़ का सबसे सेंसिटिव, सबसे नाजुक हिस्सा कौन सा होता है? द मोस्ट सेंसिटिव पार्ट ऑफ द अर्थ ऑफ द ट्री इज इट्स रूट. सबसे सेंसिटिव पार्ट उसकी रूट होती है, जबकि सबसे ज़्यादा ताकतवर भी रूट ही होती है ना. हाउ इज़ द स्ट्रेंथ ऑफ द ट्री एक्सपोज्ड? उसकी ताकत को एक्सपोज कैसे कर सकते हैं? बाई पुलिंग आउट इट्स रूट्स, उसकी जड़ों को बाहर खींच के निकाल दिया जाए तो. नंबर 5, देन द मैटर ऑफ स्कॉचिंग एंड चोकिंग इन सन एंड एयर, ब्राउनिंग, हार्डनिंग, ट्विस्टिंग, विदरिंग, एंड देन इट इज डन. सो नंबर 1, व्हाट इज स्कॉचिंग डन बाय? स्कॉचिंग कैसे की जाती है? उनको सुखा देना, उनको ख़त्म कर देना. स्कॉचिंग इज डन बाय द हीट ऑफ द सन, उस धूप से वो सूख जाता है. व्हाट इज चोकिंग डन बाय? चोकिंग कैसे होता है? जैसे किसी की सांस रोक देना. चोकिंग इज डन बाय द एब्सेंस ऑफ द एयर, एंड देन इट इज डन. यहाँ पर कौन से डन की बात हो रही है? व्हाट इज डन, क्या हो गया? अ ट्री इज पुट टू एन एंड फॉर एवर, पेड़ को हमेशा के लिए खत्म कर दिया गया. ई एन डी, एंड. इन दिस पोएम व्हाट इज अ सिंबल ऑफ अ ट्री? ये पेड़ जो है, ट्री जो है, वो किस चीज को सिंबलाइज कर रहा है? इन दिस पोएम द ट्री इज अ सिंबल ऑफ अ डीप रूटेड ईविल, बहुत गहरी जकड़ पकड़ बनाए हुए एक बुराई को रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर ट्री. सो दिस इज ऑल फॉर टुडेज सेशन. वी विल मीट नेक्स्ट टाइम विद सम न्यू टॉपिक. टिल देन गुड बाय एंड टेक केयर.